ओ भैया, तुमने बैठना भारी कर दिया आज खांस खांस के। सर मैं हूँ इस खांसी से बहुत परेशान, मुझे कोई भी आप आसान सा नुस्खा बता दीजिए। तुम्हें आसान भी बता दूं और तुम्हें फ्री वाला भी बता देता हूँ। तुम एक काम करो, बाजार में जाओ और प्रसाद वाले मीठे बतासे लेके आओ 10-12। तो उसमें एक एक दो काली मिर्च रख दो और एक तवे में डाल लो देशी घी, उसमें एक एक बताशा रख दो। आधे से 1 मिनट में वो बताशे पिघलने थोड़े थोड़े से शुरू हो जाएंगे। और दोस्तों आप लोगों को भी बता दूं कि जिन लोगों को लैरिंजाइटिस, फेरिंजाइटिस यानी सांस की नली की सूजन या फिर खाने की नली की सूजन दिक्कत ऐसी बनी रहती है, सूखी खांसी जिन लोगों को बनी रहती है, या फिर छाती में जिन लोगों को कफ जमा ही रहता है, बस इस तरह से मीठे बताशों को दिन में 1-2 बार खा लो लगातार 10 से 12 दिन तक। और हाँ, मैं एक चीज जरूर चाहता हूँ, इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर किया करो दोस्तों, बस मजा ही तो